Hey everyone, I welcome you all to this SFM final Forex lecture number 6. In all the previous lectures, we have understood the basic concepts of Forex, the basic understanding of quotes, how to identify the quotes, direct, indirect, the cross rate currency concept, the forward rate differential concept. And then slowly we started moving on to the most important concept in Forex, and that is hedging. जो मैंने previous lecture number 5 के end में मैंने एक sum लिया था hedging के ऊपर. Now what does hedging mean? Hedging का ये मतलब होता है a company takes a counter position ताकि जितने भी fluctuations होते हैं उस currency के transactions में हम उससे बच सके. We do not want to end up in loss. Now remember one thing, if any transaction is happening in India, if I want to pay someone rupees 100, I will pay it upfront. There will not be any fluctuations. Matlab, 2 days baad 100 rupees will be 100 rupees only. Because it is Indian currency, there is no other currency involved. But remember one thing, when there are two currencies involved, there will be fluctuations because of lot of reasons. Usme se apne do teen cheeze dekhe the, balance of payment situation, interest situation, इन्फ्लेशन सिचुएशन, एक्सपेक्टेशन सिचुएशन एंड इंटरनेशनल फिशर्स इफेक्ट. ये जितने भी फैक्टर्स है वो तुम्हारे करेंसी के रेट्स पे क्या करेंगे, अफेक्ट करेंगे. एंड दैट इज वाई द करेंसीज ऑफ टू कंट्रीज विल नॉट बी एट पार. दैट इज वाई व्हेन वी से डॉलर इज मच स्ट्रॉन्गर देन रुपीज, व्हाट इज इट, $1 इज 75 रुपीज. सो यू डोंट वॉन्ट टू एंड अप लूजिंग योर मोर मनी देन यू शुड हैव पेड अगर फ्लक्चुएशन नहीं होते तो. तो ये फ्लक्चुएशंस को अवॉइड करने के लिए, टू मेक योर पोजीशन मोर कंफर्टेबल, टू मेक योर पोजीशन मोर प्रॉफिटेबल, सो व्हाट यू डू इज यू स्टार्ट हेजिंग द ट्रांजैक्शंस, यू स्टार्ट टेकिंग सम अदर पोजीशंस ताकि आगे जाके यू डोंट एंड अप पेइंग मोर. नाउ हेजिंग कैन बी कैरिड आउट इन अ लॉट ऑफ वेज. फॉर एग्जाम्पल जो लास्ट समय मैंने किया था, सबसे इजी क्या होता है, यू can take which position, you can take a forward position, simple. Or jo sabse important hai, and that is your money market hedge, which is very important for you students. Okay, aapko 100% wo puchenge kiske bare mein, money market hedge ke bare mein. And the other things also, there's option also jo maine last sum liya tha. Okay, now remember one thing, if anybody is watching this video for the first time, agar forex pehle baar dekh rahe ho, because pehle derivative karo and then only come for forex. Okay, because option ye aapko derivative mein sikhaya jata hai, aur option do type ke hote hain, ek aapka hota hai call option aur ek hota hai aapka put option. Remember one thing, in forex, main wapas explain kar raha hu, in forex aap jab bhi option contract hedging ke liye use karoge as a shield, you always buy options. Aap kabhi bhi options buy karoge. ओके, लास्ट सम मैंने किया था, इसके ऊपर अपने ऑप्शंस का पिकअप किया था. और एक क्या है हेजिंग, हम और क्या कर सकते हो, सिंपल. जिन लोगों को इन फंडे में ही पढ़ने का नहीं है, जिन लोगों को फॉरवर्ड में नहीं पढ़ने का है, जिन लोगों को मनी मार्केट हेज में नहीं पढ़ने का है, जिन लोगों को ऑप्शंस में नहीं पढ़ने का है, वो बंदा क्या बोलेगा, भाई साहब जब भी पेमेंट करने का है या रिसीव करने का है मुझे आफ्टर 2-3 months, उस दिन जो भी रेट रहेगा मैं क्या करेगा, हेजिंग करेगा. रिमेंबर वन थिंग इन दिस, in no hedging, don't take the rate on that day. What we take is expected. What we take is expected spot rate. Agar aap recollect karoge, last summer maine ye sab kuch kiya tha ek hi sum mein. Apne ek hi sum mein sab kuch kiya tha, forward kiya tha, money market hedge kiya tha, option and no hedging kiya tha. It was an exam question. Aapke module mein bhi same question hai. But aaj, today, we are going to solve two questions. अपना दो क्वेश्चन करने वाले हैं जो बहुत ही तगड़े, which is very important in the first place, and ये एग्जाम में भी आके गए, आपके मॉड्यूल में भी यही है. सो हाउ टू डू इट, बिकॉज यू रिमेंबर वन थिंग, जो लास्ट लेक्चर में मैंने जो सम लिया था वो प्रिटी स्ट्रेट फॉरवर्ड था, वहां पे रेट्स का कुछ भी कंफ्यूजन नहीं था, देयर वाज नो फ्लक्चुएशंस इन द रेट्स आल्सो, एकदम सिंपल रेट्स, एक ही रेट दिया था आपको. बट इस बार इस समय मैंने क्या किया, आपको दो रेट दिए, सो प्लीज पे अटेंशन, इट इज इंपॉर्टेंट 100%. अगर आपको फॉरेक्स में क्वेश्चन आता है तो आपको ऐसे ही सम्स वो डालेंगे, ठीक है. नाउ वी स्टार्ट रीडिंग इट, यू हैव टू सॉल्व इट एंड सॉल्व इट वेरी कामली. पहले अंडरस्टैंड करो क्या,
I'll try to explain in a very very simple manner. Okay, now, okay, CQS PLC is a UK company. First, तो फर्स्ट मैं आपको बजर दे रहा हूं कि इट्स अ यूके कंपनी. भाई साहब तुम अभी कहां पे हो? यूके में हो, ठीक है. दैट सेल गुड्स सोलली विद इन यूके. CQS PLC has recently tried a foreign supplier in Netherlands for the first time and needs to pay 2,50,000 euro. दो करेंसी के ऊपर चर्चा शुरू है यहां पे, एक तुम्हारा पाउंड और एक तुम्हारा यूरो. ओके, नेदरलैंड्स का करेंसी क्या है? इट इज यूरो. एंड यूके का कौन सा? इट इज स्टर्लिंग पाउंड. सो भाई साहब आपको आपके सप्लायर को पेमेंट करने का, कितना पेमेंट करने का है? 2.5 लाख, 2,50,000 euro. कब पे करने का है? 6 महीने के टाइम पे. ओके, डन. नाउ यू एज अ फाइनेंशियल मैनेजर, आर कंसर्न्ड दैट द कॉस्ट ऑफ दीज सप्लाईज मे राइज इन स्टर्लिंग टर्म्स एंड हैव डिसाइडेड टू हेज द करेंसी ऑफ द अकाउंट पेएबल. नाउ आप फाइनेंस मैनेजर उस कंपनी के, Now, आप ये सोच रहे हो 6 महीने के बाद क्या मालूम वो करेंसी कितना रहने वाला है. अरे हाँ, हमको पे करने का है 2.5 लाख यूरो, बट गॉड नोज व्हाट इज गोना हैपन. अगर कुछ फ्लक्चुएशन होता है, इफ आई एंड अप पेइंग मोर, तो आपको एक ऐसा ड्यूटी दिया गया है कि आप क्या करो, आपका करेंसी जो है वो हेज करो. ओके, द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन हैज बीन प्रोवाइडेड बाय द कंपनीज बैंक. सो आपको क्या दिया है? स्पॉट रेट दिया है. पर पाउंड इज हाउ मच यूरोस, मतलब ऐसे वो कोट है, पर पाउंड इज सो मेनी यूरोस. कितना है? तो यहां पे रेट दिया आपको कितना, 1.9888 दिया है, प्लस और माइनस, ये माइनस है, प्लस माइनस 0.002. सो हाउ टू डू दिस? ये सॉल्व किसी करने का 1.9888 प्लस माइनस 0.02? आई विल टेल यू हाउ टू डू इट. ओके, बेसिकली आपको एक हेड्स अप देने के लिए ये जो दिया है वो आपको डिफरेंशियल्स दिए, फॉरवर्ड डिफरेंशियल्स दिए आपको, ठीक है. सो व्हाट टू डू लाइक दिस, प्लस माइनस आई विल टेल यू. ओके, प्लस फर्स्ट ऑफ मुझे कंप्लीट करने दो पूरा क्वेश्चन. उसके बाद 6 महीने का भी आपको फॉरवर्ड रेट दिया है, वो इतना दिया है. ओके, आपको मनी मार्केट रेट्स भी अवेलेबल करके दिए, आपको इंटरेस्ट रेट्स दिए, बोरोइंग एंड डिपॉजिट. ये तुम कहां पे इस्तेमाल करोगे? ये वाले. तो मनी मार्केट हेज जब तुम शुरू करोगे तब तुम ये इस्तेमाल करोगे. ओके, सो दिस इज योर बोरोइंग रेट एंड दिस इज योर डिपॉजिट रेट. सिंपल. अज्यूमिंग CQS PLC हैज नो सरप्लस कैश एट द प्रेजेंट टाइम, यू आर रिक्वायर्ड टू इवेल्युएट वेदर अ मनी मार्केट हेज और अ फॉरवर्ड मार्केट हेज शुड बी यूज्ड टू हेज द फॉरेन अकाउंट पेएबल. नाउ यू एज अ फाइनेंस मैनेजर, तुमको दो ऑप्शन दे के रखे यहां पे. ओके, कौन से दो ऑप्शन दे के रखे हेजिंग के? एक तो मनी मार्केट हेज दिया हुआ है और एक फॉरवर्ड मार्केट हेज दिया हुआ है. और आपको यह बोला गया है कि भाई साहब एक काम करो, अभी तुमको 2.5 लाख तो पे करने का वहां पर, अब एक काम करो, हमको हेजिंग के इसमें से तुम कितना, आपका आउटकम कितना होगा वो मुझे बताओ, कि आपको मनी मार्केट हेज प्रेफरेबल है या फॉरवर्ड मार्केट प्रेफरेबल है, वो तुम मुझे बताओ. तो यू एज अ फाइनेंस मैनेजर यू हैव टू स्टार्ट कैलकुलेटिंग द आउटकम्स ऑफ दीज टू ऑप्शंस. ओके, शुरू करेंगे, पे अटेंशन आराम से. सॉल्यूशन, तो पहले क्या करेंगे? फर्स्ट विल पिक अप फॉरवर्ड मार्केट हेज, वेरी सिंपल, उसमें इतना स्टेप्स इन्वॉल्व नहीं है, एंड मनी मार्केट हेज बाद में करेंगे. ओके, सो फर्स्ट फॉरवर्ड मार्केट हेज, फॉरवर्ड मार्केट हेज आराम से. तो आपको क्या करने का है? फॉरवर्ड मार्केट के रेट्स लाने के. आपको दिया क्या फॉरवर्ड मार्केट के? यहां पे दिया 6 मंथ्स फॉरवर्ड रेट दिया आपको. नाउ 1.9799 0.004, सो व्हाट एग्जैक्टली इज दिस, हाउ टू राइट दिस? सो रिमेंबर वन थिंग, आपको मालूम है बेसिक जो मेरा फर्स्ट लेक्चर हुआ था फॉरेक्स का, मैंने उसमें आपको यह बताया था कि देयर इज समथिंग नोन एज बिड रेट एंड आस्क रेट. This is something known as bid, BID and ask rate. Okay? Remember one thing, the ask rate is always more. So, ये आपको calculate करने का, आप कैसे compute करोगे? So, 1.979 plus 0.04 कितना आता है ये? Now, this comes to 1.983 and अब वापस क्या करोगे? 1.979 minus 0.04 ये कितना आता है? 1.975. हमेशा याद रखो, जब भी ये वाला रेट रहता है, ये वाला दिस वाला रेट कहां पे गया, ये वाला रेट जो होता है वो कभी भी क्या होता है, ज्यादा होता है. दैट दिस इज द आस्क रेट एंड दिस इज द बिड रेट. ये बिड रेट है आपका. सो रिमेंबर वन थिंग, आपको जब भी प्लस माइनस के ऊपर सम्स आते हैं तो जो प्लस का जो फिगर होता है वो आपको यहां पे लिखने का है और जो माइनस का होता है वो आपको यहां पे लिखने का. एज सिंपल एज दैट. ओके, सो व्हाट आई डू इज मैं यहां पे फॉरवर्ड रेट क्या करता हूं, यहां पे लिखता हूं मैं. सो दिस इज पर पाउंड, ये पर पाउंड है, तो मैं क्या करूंगा, 1 पाउंड
इज इक्वल टू यूरो 1.975-1. कितना था वो 983. ओके नाउ यू प्लीज टेल मी, नाउ यू प्लीज, जिन लोगों ने भी किया है ये पहले, तो पहले आप क्या करो, पहले यू ट्राई टू आइडेंटिफाई, डू नॉट जस्ट कॉपी पेस्ट जो मैं लिख रहा हूं, यू ट्राई टू आइडेंटिफाई कि इसमें से हम कौन सा रेट लेंगे. ओके नाउ प्लीज टेल मी वन थिंग, अगर आप यूके में हो तो आपकी जेब में क्या रहने वाला है रे, आपकी जेब में ऑब्वियसली पाउंड रहने वाला है. बट अभी रेट क्या दिया, देखो यहाँ पे 1 pound इज इक्वल टू, दिस इज इनडायरेक्ट कोट, दैट डजंट, अभी उसमें यहाँ पे कुछ फर्क नहीं डायरेक्ट इनडायरेक्ट कोट का, बट एक चीज है, बेस करेंसी क्या है, व्हाट इज द बेस करेंसी, द बेस करेंसी इज पाउंड, जो भी परचेस सेल हो रहा है वो क्या हो रहा है, वो पाउंड हो रहा है. सो रिमेंबर वन थिंग, तुमको बाहर 6 महीने में क्या देने का है, यूरो देने का है तुमको, तो तुमको यूरो चाहिए, तो तुम क्या करोगे, अभी जेब में तो पाउंड है, तुम पाउंड सेल करोगे, जब तुमको क्या मिलेगा, यूरो मिलेगा. सो अब जब सेल करोगे तब रेट कौन सा लगेगा, ज्यादा लगेगा कम लगेगा, मार्केट ऑलवेज टेक्स मोर बट इट गिव्स यू लेस, आपको कम देगा. सो 1 pound इज इक्वल टू कितना रेट फिक्स हो गया अपना 1.975. दैट इज व्हाई मैंने आपको ये बोला था, जो फर्स्ट लेक्चर था फॉरेक्स का वो सबसे इंपॉर्टेंट था, बिकॉज सी अगर आपका आपने अगर वो टाइम पास किया रहेगा तुमको यहाँ पे रेट आइडेंटिफाई करने को आएंगे नहीं, 100% बोल रहा हूं मैं. सो पहले कॉन्फिडेंट बनो, पहले जितने भी लेक्चर्स हुए वो बार बार देखो, जब तक तुम्हारा कंसेप्ट हो, मैंने इतना सिंपल लैंग्वेज में एक्सप्लेन किया है वो कि तुमको एक ही शॉट में समझ में आएगा, तो ये समझ में आया अभी. सो इट इज वी आर गोइंग टू सेल, तो अपने को कम वाला रेट लगने वाला है, दिस इज कंफर्म. अभी मुझे एक बताओ, हाउ मच वी हैव टू पे 250,000 पुर्तगाली यूरो. सो यहां पे यूरो आएगा 250,000. नाउ प्लीज टेल मी इसका आंसर क्या है, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, अगर अगर 1 pound इज 1.975 यूरो, सो 250,000 यूरो विल बी हाउ मेनी पाउंड्स, तो देखो कितना आता है, 250,000 डिवाइड बाय 1.975, समवेयर व्हाट इज आंसर इज 1,26,582, ये आंसर मेरा आ रहा है, 1,26,582 इज द आंसर फॉर व्हाट, फॉरवर्ड. So, भाई साहब तुमको 6 महीने में अगर पैसा देने का है, तुम अगर फॉर्म में एंटर करते हो, तुम्हारे जेब में से कितना जाएगा, तुम्हारे जेब में से 1,26,582 जाएगा, 1,20,582 इज द अमाउंट विच विल गो फ्रॉम योर पॉकेट इफ यू एंटर इनटू फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट. कूल, नाउ फॉर द मोस्ट इंटरेस्टिंग पार्ट, एंड दैट इज योर मनी मार्केट हेज, एंड दैट इज योर मनी मार्केट हेज, मनी मार्केट हेज विच इज द मोस्ट इजीएस्ट, एक्चुअली ये बहुत इजी है. हाँ, इसके स्टेप्स ज्यादा है, एक बार आपको कंसेप्ट समझ में आया ना, अरे पूरा मक्खन है ही नहीं कुछ उसमें, देयर इज नथिंग. लास्ट लेक्चर मैंने क्या किया था, मैंने आपको ड्रॉ करके दिया था, क्या ड्रॉ करके दिया था, सो यूके एंड वन सेक, ओके सो यूके and there is Netherlands, मैं यहां पर लिखता हूं Netherlands, simple, you have to draw this in the exam, तुमका तो online exam है वो अलग बात है, but मैं ये बोल रहा हूं कि तुम अगर solve भी करोगे, ये तो सिर्फ this is for only your presentation, okay, मतलब तू understand, okay, just for the sake of understanding, so आप जब शुरू करोगे, आप step number one से शुरू करोगे सीधा, ठीक है, so ये starting के sum से, इसलिए मैं क्या कर रहा हूं, आपको मैं सब इसमें ऐसे ही करूंगा ताकि आपको दिमाग में जाए कि what exactly is this, okay, so tell me one thing, आप UK में हो, आपको कितना पेमेंट करने कह रहे, आपको नेदरलैंड्स में 250,000 का पेमेंट करने का, ये कंफर्म्ड है, दिस इज कंफर्म. नाउ व्हाट विल आई डू, प्लीज टेल मी व्हाट विल आई डू, मैं यहां पे लिखता हूं ये 250,000 कितने महीने में, 6 महीने में पे करने का है. अभी मैंने आपको लास्ट लेक्चर क्या बताया था, मनी मार्केट हेज में व्हाट यू हैव टू डू, अरे बाबा तुमको एक एक्स अमाउंट तुमको यहां पे क्या करना पड़ेगा, डिपॉजिट करना पड़ेगा. जब तुम उस बैंक में कुछ एक्स वाई जी अमाउंट डिपॉजिट करोगे, अभी डिपॉजिट करने के बाद तुमको इसके ऊपर इंटरेस्ट मिलेगा, और तुम ऐसा अमाउंट डिपॉजिट करोगे जो इंटरेस्ट के साथ 6 महीने में उसका ऑटोमेटिकली कितना होगा मैच्योर, 2.5 lakh. वापस एक्सप्लेन करता हूं, तुमको 6 महीने में तुम्हारी कंपनी का लाइबिलिटी क्या है, तुमको 6 months में 2,50,000 यूरो क्या करने का है, नेदरलैंड्स में देने का है किसी को, सप्लायर को देने का है. तो तुम क्या करोगे हेजिंग के लिए, what you will do right now is you will put some x amount in a bank in Netherlands now only today. अभी डिपॉजिट किया इसका मतलब क्या है, उसके तुमको इंटरेस्ट मिलेगा, 6 महीने में तुम डिपॉजिट करोगे, अभी उस प्रिंसिपल अमाउंट प्लस इंटरेस्ट का ऐसा कैलकुलेशन, रिवर्स कैलकुलेशन होना चाहिए कि उसका ऑटोमेटिकली अमाउंट कितना आएगा,
250,000, मतलब 6 महीने में तुमने जो भी अमाउंट डाला है वो ऑटोमेटिकली कितना मैच्योर होगा, 2.5 लाख मैच्योर होगा, और जो भी सप्लायर आएगा अपन उसको वहां पे बोलेंगे भाई तू जाके 2.5 लाख ले ले, वो बैंक में मेरा है। दिस इज द थिंग यू हैव टू डू। बट पॉइंट ये है, तुम ये अमाउंट जो डिपॉजिट करोगे वो क्या ऊपर से टपकने वाला है? कह रहे नहीं, सीधी सी बात, तुमको क्या करना पड़ेगा, यहां पे लोन उठाना पड़ेगा यूके में। तो तुम कितना लोन उठाओगे, तो जब अपन कैलकुलेशन शुरू करोगे, जब तुम ये एक्स अमाउंट कंप्लीट करोगे ना, तुम एक्स अमाउंट का यहां पे क्या लोगे, लोन लोगे, यू विल टेक अ लोन ईयर इन यूके, उसके ऊपर तुमको इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा क्योंकि तुमने लोन लिया है। सो दिस इंटरेस्ट, और ये यहां पे जो भी आपका आंसर आएगा, ये जो भी आपका आंसर आएगा, दैट इज योर कॉस्ट ऑफ स्ट्रैटेजी, जो ऊपर आया था ये क्या है, ये 1,26,582 फॉरवर्ड का है। यहां पे जो आंसर आएगा दैट इज गोइंग टू बी मनी मार्केट रिजल्ट। जब तुम कंपेयर करोगे जो कम है वो आपका फाइनल आंसर है एज अ फाइनेंशियल मैनेजर। गेटिंग इट, एज सिंपल एज दैट। ओके, नाउ व्हाट इज द फर्स्ट थिंग, व्हाट, सो इसमें क्या भाई साहब, ये आपका स्टेप वन हो गया। स्टेप वन क्या है, वो अमाउंट निकालने का, ये एक्स अमाउंट। तो उसके बाद तुम क्या करोगे, ये सेकेंड स्टेप रहेगा तुम्हारा और ये थर्ड स्टेप रहेगा, एज सिंपल एज दैट। ओके, आई होप यू हैव गॉट दिस। सो वी स्टार्ट मनी मार्केट है, स्टेप नंबर वन के। हाँ, और एक बात, सिंपल एकदम सिंपल फंडे बोल रहा हूं मैं भाई साहब, तुम ये जब रिवर्स कैलकुलेशन करोगे, जब तुम ये रिवर्स कैलकुलेशन करोगे तो मैंने आपको क्या बोला है, डिस्काउंटिंग फैक्टर प्रेजेंट वैल्यू 1/1 r^n। जब तुम यहां पे फ्यूचर वैल्यू निकालोगे तब 1 मतलब अमाउंट इंटू 1 r^n। ओके, ये मैंने आपको लास्ट टाइम ही बताया था। सो अब रिवर्स कैलकुलेशन कैसे करोगे, इसका पहले काम करो, अभी नेदरलैंड्स में डिपॉजिट का इंटरेस्ट रेट कितना है वो तुमको क्वेश्चन में दिया है, तो जाओ ऊपर क्वेश्चन में। सो दिस इज योर डिपॉजिट रेट, बराबर है, ये यूरो का रेट है कितना है, 3.5% इसमें डिपॉजिट रेट, इतना कंफर्म हो गया क्वेश्चन में। सो हम क्या करेंगे यहां पे भाई, अपने को क्या निकालने का है, 6 महीने का निकालने का अमाउंट। सो अमाउंट टू बी डिपॉजिटेड इन नेदरलैंड्स। ओके, अभी कितना अमाउंट है वो निकालेंगे अभी अपन, वील फाइंड आउट। सो वेरी सिंपल, सो इट इज बेसिकली यूरो 2,50,000 इंटू 1/1 r^n। नाउ 2,50,000 इंटू 1/1 r, अभी r कितना है, वो 3.5% है, बोले तो 0.035, कितने महीने के लिए भाई, 6 महीने के लिए ना, सो इंटू 6/12, एज सिंपल एज दैट। जस्ट फाइंड आउट हाउ मच इज द आंसर, डिवाइड बाय, ओके वन सेकंड, I'm not used to this calculator, it's a new calculator, sir. 0.035 into 6 divided by 12. Kitna aata hai plus 1? 1.0175. Kitna answer aa raha hai iska? 2,45,700. I just checked with the institute ka answer. Where is the institute ka answer? It was there in front of me. Give me one second, I'll just check ki wo barabar hai ki answer. Ha? ताकि आगे जाके अपने को प्रॉब्लम ना हो। यस वी आर राइट, सो ओके, सो दिस इज द आंसर, 2,45,700 euro। ओके, सो आपने क्या किया, ये जो अमाउंट निकला वो कौन सा निकला, ये वाला अमाउंट निकाला, मतलब भाई साहब अगर तुम 2,45,700 euro अगर डिपॉजिट करते हो कितने महीने के लिए, 6 महीने के लिए, कितना इंटरेस्ट रेट, 3.5%, 180 दिन, मतलब 6 महीने के लिए अगर डालते हो, सो वो ऑटोमेटिकली अमाउंट कितना बन जाएगा 6 महीने बाद, 2,50,000 बन जाएगा। अपन बोलेंगे सप्लायर को, भाई साहब तू जा वहां पे और क्या कर, कलेक्ट कर, सिंपल। नाउ ये जो अमाउंट है इसका आपको लोन तो लेना पड़ेगा ना, अरे पापा जब लोन लेना पड़ेगा, देखो ना भाई साहब इसका तुमको आंसर अभी आया, इसका ऑल ओके डन, अभी तुम ये अमाउंट यहां पे लोन उठाओगे, अरे यहां पे मतलब क्या, वो इतना इजी है क्या, अरे तुम ये अपना बॉर्डर है, ये यूके नेदरलैंड्स का बॉर्डर है, तुम अगर इस पार आ रहे हो तुमको क्या करना पड़ेगा, पहले कन्वर्ट तो करना पड़ेगा, अरे तुम यहां पे क्या यूरो डालोगे क्या बैंक में जाके, वो क्या बोलेगा, भाई यूके में मैं, मुझे कौन सा करेंसी लगता है,
अरे पाउंड लगता है, तो तुमको पहले ये जो अमाउंट है ना जो अभी निकाला तुमने, वो तुमको पहले कन्वर्ट करना पड़ेगा किसमें, पाउंड में, ओके, बाय यूजिंग द स्पॉट रेट जो तुमको ऊपर दिया है, ओके। सो पहले स्टेप नंबर टू, स्टेप नंबर टू, कन्वर्ट द अमाउंट, कन्वर्ट द अमाउंट ऑफ डिपॉजिट। सो पहले रेट आपको डालना पड़ेगा, तो स्पॉट रेट कितना है वो लिखते हैं पहले, स्पॉट रेट कितना है, कहां पे गया स्पॉट रेट, कहां पे स्पॉट रेट, ये स्पॉट रेट है, ये तो स्पॉट रेट। तो मैंने आपको क्या बोला है, पहले प्लस माइनस करो, प्लस वाला उस साइड पे जाएगा, राइट हैंड साइड पे जो आपका आस्क रेट रहेगा, तो 1.9989 है ना, प्लस 0.02 कितना आता है ये, दिस इज 2, एंड 1.998 माइनस 0.02 ये कितना आता है, 1.996, ओके। सो ये अपन नीचे लिखेंगे, अभी वेट इज स्पॉट रेट 1.996 और 2, ओके। नाउ दिस इज योर स्पॉट रेट, नाउ व्हाट यू विल डू, नाउ आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो अभी आपका स्पॉट रेट कैसा था, 1 पाउंड था ना वो, शायद कहां पे गया 1 पाउंड, 1 पाउंड इज सो मच यूरो, सो इट वाज 1 पाउंड इज यूरो 1.996 एंड 2। नाउ टेल मी वन थिंग, आपको अगर कन्वर्ट करना है भाई साहब, अगर आपको कन्वर्ट करने का है, सो आपका ये अमाउंट कितना था, इट वॉज 2,45,700 यूरो। नाउ टेल मी वन थिंग, अगर तुमको वहां पे लोन उठाने का है वो तुम्हारे बैंक से, तुम्हारे जेब में कौन सा पैसा है रे, वॉट मनी डू हैव, अरे सीधी सी बात है, यू हैव पाउंड ओनली इन योर जेब, यू विल सेल इट, सो कितने में आप सेल करोगे, सो रेट कैसे आइडेंटिफाई करोगे, यूरो 1.996। तो कितना आपको ये करने का है, यूरो अमाउंट 2,45,700, तो पाउंड कितना होगा, रेट को आइडेंटिफाई किया, सो द आंसर इज 2,45,700 डिवाइड बाय 1.996, कितना आंसर आता है, 1,23,096। नाउ दिस इज द अमाउंट, व्हाट यू विल डू, यस अमाउंट के साथ क्या करोगे तुम, ये अमाउंट का तुम लोन उठाओगे तुम्हारे कंट्री से, मतलब यूके से, कितने महीनों के लिए, 6 महीनों के लिए, और इंटरेस्ट रेट कितना गिरेगा वो अपने को क्वेश्चन में जाना पड़ेगा। तो ये इंटरेस्ट रेट है, अभी तुमको बोरोइंग का रेट देखने का है, कौन से कंट्री में, तुम्हारे कंट्री में, मतलब पाउंड में देखने का है। सो कितना है बोरोइंग, 6.1% है, तो तुम क्या करोगे अभी, कब क्या अमाउंट हो, सो दिस अमाउंट 1,23,096 इंटू 1 प्लस आर रेस टू एन, पहले वाले मैंने क्या किया था, मैंने प्रेजेंट वैल्यू निकाला था, इसलिए मैंने डिवाइड बाय किया था, अभी मुझे फ्यूचर वैल्यू निकालने का, आगे का निकालने का वैल्यू, मैं ये अमाउंट का लोन लेगा ना, तो इसका अमाउंट कितना बनेगा, तो 1,23,096 इंटू 1 प्लस 6.1 था ना वो, सो 0.061 इंटू 6/12 कितना था इसका आंसर, हाउ मच इज द आंसर, एंड आंसर इज कमिंग डाउन टू 1,26,850 बराबर है। आई होप आई एम जस्ट चेकिंग विद द इंस्टीट्यूट का आंसर, वन सेकंड, ओके वी आर गुड टू गो। सो नाउ यू प्लीज टेल मी एज अ फाइनेंस मैनेजर तुम कौन सा डिसीजन करोगे, पहले जाके ये देखो यहां पे कितना हुआ था आंसर, इट वाज 1,26,582 और यहां पे कितना आ रहा है 1,26,850, बहुत कम, बहुत, इट इज वेरी नेग्लिजिबल। सो ऑब्वियसली इफ यू गो बाय द आंसर यू विल चूज द ऑप्शन नंबर 1, दैट इज द फॉरवर्ड मार्केट, सो फॉरवर्ड मार्केट इज प्रेफरेबल क्योंकि इट इज लेस अमाउंट ऑफ मनी एज कंपेयर टू मनी मार्केट हेज, ओके। सो दिस वॉज वन सम, और एक सम आपने को लेने का है, सो प्लीज ध्यान दो, दिस इज वन मोर सम, सो इवन दिस सम इज ऑन द सेम लाइन, सेम लाइन पे सम है वो, नाउ पे अटेंशन,
The finance director of P Limited has been studying exchange rates and interest rates relevant in India and USA. अभी इंडिया का बात शुरू है, so भाई साहब अभी अपन इंडिया में, ठीक है? Now P Limited has purchased goods from the US company at a cost of $51 lakh payable in dollar in 3 months time. यहाँ पे भी वही है, आपने कुछ purchase किया है, excuse me, आपने कुछ purchase किया है and you need to pay how much? $51 lakh कहाँ पे? US में. In order to maintain profit margin, the finance director wishes to adopt, if possible, a risk-free strategy that will ensure that the cost of goods to P Limited is not more than 22 crores. Again, excuse me, okay. Sorry. So, as a finance director, तुमको क्या बोला गया है? कि भाई साहब, तुमको 51 lakh dollar का payment करने का है, that is confirmed. बट आपको और एक वहां पे बजर मारा है और क्या बोला है मालूम क्या आपको कि भाई साहब तुम्हारा तुम कुछ भी करो ये 51 लाख डॉलर शुड बी इक्वल टू हाउ मच 22 करोड़ उसके ऊपर एक पैसा भी जाना नहीं चाहिए तुमको जो भी खेलने का है जो भी हेजिंग करने का है ना वो 22 करोड़ के अंदर ही करने का तो दैट इज द मैक्सिमम कैप विच द कंपनी हैज गिवन यू एज अ डायरेक्टर आपको यहां पे स्पॉट रेट देखो यहां पे भी क्या किया है दो दो रेट दिए हुए हैं या टू टू रेट गिवन ओवर हियर सो इट्स अ वेरी गुड सम आपको 1 month का फॉरवर्ड दिया आपको 3 month का फॉरवर्ड दिया आपको इंटरेस्ट रेट्स भी दिए हुए हैं ये बहुत ही फेमस सम है बेसिकली इन ऑल द इंस्टीट्यूट तुम सीएमए का पकड़ो सीए का पकड़ो तुम सीएस का पकड़ो सब जगह ये सम है ओके एंड इट इज द एग्जाम फेवरेट क्वेश्चन ये एग्जाम फेवरेट क्वेश्चन है उनका ठीक है आपको डिपॉजिट का रेट दिया है और बोर्डिंग का रेट भी दिया है इंडिया में और यूएसए में दिया है Calculate whether it is possible for P Limited to achieve a cost directly associated with the transaction, not more than 22 crore, as a means of forward market. फॉरवर्ड मार्केट और मनी मार्केट हेज मतलब इसमें भी दो ही आपको ऑप्शन है पहला ऑप्शन कौन सा है इट इज फॉरवर्ड मार्केट का सेकंड ऑप्शन कौन सा है आपको मनी मार्केट हेज का है सो यू नीड टू अचीव अ स्ट्रेटजी आपको एक स्ट्रेटजी अचीव करने का है जहां पे आपका टोटल कॉस्ट कितना है इट हैज टू बी लेस देन रुपीज 22 crores 22 crores के ऊपर आपका एक रुपया भी नहीं जाना चाहिए सो इट्स अ सिंपल क्वेश्चन सो आप क्या करोगे यहां पे व्हाट यू विल डू तो पहले काम करेंगे पहले सिंपल फॉरवर्ड मार्केट करेंगे उसके बाद अपन विल गो डाउन टू मनी मार्केट हेज मनी मार्केट पहले क्या करेंगे फॉरवर्ड मार्केट ओके ना मुझे एक बताओ आपको कब देने कह रहे यू नीड टू पे इन 3 months टाइम तो आपको यहां पे स्पॉट भी दिया हुआ है आपको 1 महीना भी दिया 3 महीना ये कंफ्यूज करने के लिए तो तुम क्या करोगे 3 महीने वाला पकड़ोगे तो 3 महीने वाला कैसे लिखोगे मैं देखो $1 इज इक्वल टू रुपीज हाउ मच 42 एंड रुपीज 45 सिंपल ये नीचे छापो $1 इज इक्वल टू रुपीज 42 एंड रुपीज 45 नाउ हाउ टू आइडेंटिफाई द रेट्स दैट्स द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इन फॉरेक्स तुम क्या करोगे फिर तुमको बाहर पैसा देने का है कितना देने का बाहर पैसा 51 लाख डॉलर देने का है बाबा तुम्हारे जेब में क्या है तुम्हारे जेब में रुपीज पड़ा है और बेस करेंसी क्या है मार्केट में क्या परचेस सेल हो रहा है वो डॉलर परचेस सेल हो रहा है परचेस सेल किसका हो रहा है डॉलर का हो रहा है तो तुम क्या करोगे मुझे बताओ पास है क्या डॉलर नहीं तुम डॉलर परचेस करोगे तुम अगर डॉलर परचेस करोगे तुमको मार्केट कम दाम में देगा क्या थमरू क्या था तुमको मार्केट कभी भी ज्यादा भाव में देगा ये हो गया 45 वही तुम्हारा रेट कंफर्म हो गया ठीक है नाउ प्लीज टेल मी वन थिंग तुमको कितना पेमेंट करने का है तुमको 51 लाख डॉलर पे करने का है तो हाउ मच इज रुपीज तो प्लीज कंप्यूट करके देखो 45 एंड इसका कितना आंसर आता है रुपीज 22 crores 95 lakhs Oh my God, that's a big amount. And that is not matching your conditions. क्योंकि तुम्हारे कंपनी ने तुमको पहले से ही बोल के रखा है इसके ऊपर जाने का नहीं 22 करोड़ के ऊपर जाने का नहीं और तुम्हारा पहला ऑप्शन में कितना आ रहा है तुम कितना कंपनी का पैसा डाल रहे हो इट इज 22 crore 95 lakhs So obviously this is not the answer. No, eventually yes, the answer is money market hedge only. But तुमको दिखाना पड़ेगा नहीं थोड़ी MCQ है. हाँ sir, forward market तो नहीं है. तो अभी बचा एक ही option money market hedge. तो वही answer रहेगा. तो वही answer है. वो आपको दिखाना पड़ेगा ना. तो इसका मतलब क्या है? तुम्हारा जो money market hedge का answer है, वो कितने से कम आना चाहिए? 22 करोड़ से कम ना आना ही चाहिए. There is no option only in this. Okay. So let us go on to the second thing. Money market hedge. मनी मार्केट हेज ना भाई अपन डायग्राम ड्रॉ करेंगे एग्जाम में ड्रॉ करने का नहीं है तुम्हारे अंडरस्टैंडिंग के लिए ठीक है यूएसए एंड इंडिया आपको क्या करने का है आपको 3 महीने के बाद वहां पे कितना पैसा चाहिए
51 लाख रुपीस चाहिए, तो तुम अभी के जमाने में क्या करोगे, अभी के अभी राइट टुडे यू विल पुट सम एक्स अमाउंट, यू विल गो एंड डिपॉजिट ओवर देयर, आई होप यू अंडरस्टैंडिंग दिस। अब जाके कुछ अमाउंट वहां पे अभी डिपॉजिट करोगे और ये डिपॉजिट उसके ऊपर तुमको क्या मिलेगा, सीधी सी बात है तुमको वहां पे इंटरेस्ट मिलेगा उसके ऊपर, एंड दिस अमाउंट प्लस दिस अमाउंट शुड बी इक्वल टू दिस अमाउंट आफ्टर हाउ मेनी 3 मंथ्स, 3 महीने में तुम्हारा इतना आंसर आना चाहिए 51 लाख। ओके नाउ जब तुम ये एक अमाउंट निकाल लोगे कैलकुलेशन करने के बाद, तुम यहां पे उसका क्या करोगे, तुम पैसा उठाओगे, तुम लोन लोगे, और जो भी अमाउंट कन्वर्ट करने के बाद, द मोमेंट आई ड्रॉ दिस, द मोमेंट आई ड्रॉ दिस, इसका मतलब क्या है, क्रॉस बॉर्डर हो रहा है, बॉर्डर क्रॉस हो रहा है ना, तो तुमको कन्वर्ट तो करना पड़ेगा स्पॉट रेट में। सो तुम यहां पे एक्स अमाउंट का लोन लोगे, इसके ऊपर तुमको क्या करना पड़ेगा, इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, एंड देन दिस इज गोइंग टू बी योर कॉस्ट ऑफ स्ट्रेटेजी, एंड दिस कॉस्ट ऑफ स्ट्रेटेजी शुड बी लेस देन रुपीज 22 करोड़। डन, शुरू करेंगे। स्टेप नंबर 1 क्या रहेगा, अमाउंट टू बी डिपॉजिटेड, अमाउंट टू बी डिपॉजिटेड इन यूएस। ओके नाउ सिंपल, पहले एक काम करो जाके, उपसी। ओके मैंने ऊपर आई टोल्ड यू एकदम राइटली, बट मैंने ऊपर वहां पे इंडिया यूएस किया था, ठीक है, बाकी सब कुछ बराबर है, सिर्फ मेरे कंट्रीज यहां पर रखे थे, ठीक है। सो हाउ मच अमाउंट वी डिपॉजिट इन यूएस, सो रिमेंबर वन थिंग, पहले इंटरेस्ट रेट लाके फाइनल करो क्वेश्चन में। सो यहां पे यूएस में डिपॉजिट रेट कितना है, 3 महीने का कितना है, इट इज 8%, इट इज हाउ मच, इट इज 8%। सो व्हाट यू विल डू, यू विल गो हियर 51 लाख, अभी मैं इसको जो जो लिखता हूं, ये डॉलर है, इंटू 1/1 r^n डॉलर 51 लाख इंटू 1/1 कितना है वो 8% था ना, इट इज 1+0.08 इंटू हाउ मच 3/12। ओके प्लीज फाइंड द व्हाट इज आंसर, इसका आंसर कितना आता है देखो, 0.08 इंटू 3/12 + 1, 1.02, आई थिंक इट इज कमिंग हाउ मच, इट इज कमिंग समवेयर 50 लाख डॉलर, कितना आ रहा है वो, वन सेकंड लेट मी काउंट द जीरोस, 1, 2, 3, 4, 5 बराबर है 50 लाख। सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस, इसका मतलब क्या है, अरे इतना अमाउंट तुम क्या करोगे, वापस जाके डिपॉजिट करोगे और तुमको इंटरेस्ट मिलेगा 8% 3 महीने के लिए, और ऑटोमेटिकली उसका कितना हो जाएगा, 51 लाख डॉलर हो जाएगा, कितने महीने बाद, 3 महीने बाद, और जो तुम्हारा सप्लायर है तुम उसको बुलाओ जाके, बोलेगे वापस जाके तू पैसा ले ले। अब ये जो 50 लाख है तुमको यहां पे इंडिया में क्या करना पड़ेगा, उसको कन्वर्ट करना पड़ेगा अभी। तो स्टेप नंबर 2 क्या रहेगा, इट विल बी अबाउट कन्वर्जन। सो कन्वर्जन करने के लिए तुमको पहले स्पॉट रेट डालना पड़ेगा क्या है, सो व्हाट इज द स्पॉट रेट, व्हाट इज द स्पॉट रेट फाइंड आउट करना पड़ेगा कहां पे, क्वेश्चन क्वेश्चन, ये स्पॉट रेट दिया है 40 और 42, यहां पे लिखते हैं फिर अभी, $1 इज इक्वल टू ₹40 एंड ₹42। अब मुझे एक बताओ तुम इसमें से कौन सा रेट पिकअप करोगे, जिसमें तुम्हारे है ही नहीं कुछ, डॉलर परचेस करने का तुमको, सो व्हाट यू विल डू इज ऑब्वियसली ज्यादा रेट लगेगा, सो $1 इज ₹42, एंड हाउ मच वॉज द अमाउंट, इट वॉज 50 लाख समथिंग, ये 50 लाख था, देखो कितना रुपीस होता है, इंटू 42, 21 करोड़ इज समवेयर द आंसर इज कमिंग, 21 करोड़ बराबर। सो 21 करोड़, इज दिस योर फाइनल आंसर, नो बॉस, ये कैसा फाइनल आंसर तुम्हारा, तुम 21 करोड़ क्या करोगे, तुम यहां पे लोन उठाओगे 21 करोड़ का, उसके तुमको इंटरेस्ट तो पे करना पड़ेगा ना, तो ऊपर क्वेश्चन में जाओ, क्वेश्चन में जाके ये देखो इंडिया का बोरोइंग रेट 3 महीने के लिए कितना है, 16% है, 16%। यू हैव टू ओनली प्रे टू गॉड दैट योर आंसर इज कमिंग लेस देन 22 करोड़। ओके तो तुम यहां पे क्या करोगे, 21 करोड़ इंटू 1+0.16 इंटू 3/12, कितना आंसर आता है देखो इसका, एंड द आंसर हैज टू कम लेस देन 22 करोड़, अगर लेस देन 22 करोड़ नहीं आता है 22 तो रॉन्ग, 3/12 + 1 × 21, एंड यू आर सेव्ड, आंसर कितना आता है मालूम क्या, इट इज 21 करोड़ 84 लैक्स,
21 crore 84 lakh. आई जस्ट चेक इन द इंस्टीट्यूट का आंसर, बराबर है. ओके सो यू आर राइट. ओके तो आप क्या करोगे, तुम्हारे कंपनी को तुम ये बोलोगे कि काम करो बॉस, यूज दिस स्ट्रैटेजी. विच स्ट्रैटेजी? मनी मार्केट हेज. तो जाके तुम्हारा जो कंडीशन है, कौन सा वाला कंडीशन, दैट यू वांट टू अचीव नॉट मोर देन ₹22 crore, क्या होता है, सेटिस्फाई होता है. ओके सो रिमेंबर वन थिंग, डोंट सॉल्व 100 sums, 100 sum सॉल्व मत करो, 5 sum सॉल्व करो, उसको प्रैक्टिस करो. मेक श्योर तुम रट्टा नहीं मार रहे हो. मेक श्योर यू आर सॉल्विंग विदाउट लुकिंग इन द बुक, विदाउट वॉचिंग एनी वीडियो. मतलब तुम पहले बार देखो, अंडरस्टैंड इट. रिमेंबर वन थिंग, तुमको अगर समझ में आया ना, इट इज वेरी वेरी सिंपल. द मेन पॉइंट इज टू अंडरस्टैंड, प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस. सॉल्व द सेम सम लाइक 10 times, फिर तुमको ऐसा उस पर कंट्रोल आएगा ना. तो तुम अगर 10 book लेके आओगे तो भाई साहब यू विल ओनली गेट कंफ्यूज. रिमेंबर वन थिंग, जो एग्जाम मॉडल के जो क्वेश्चन है, जो एग्जाम क्वेश्चन है, ट्राई टू सॉल्व दैट अंडरस्टैंडिंग से. ठीक है, दैट्स इट फ्रॉम मी टुडे. थैंक यू सो मच एंड आई विल मीट यू इन द नेक्स्ट लेक्चर. बाय बाय.